इसकी बोतल चेंज कर देती हूँ। हाँ? अब इसे आराम से किडनैप कर लूंगी। अरे बाप रे, चलो जल्दी से इसकी बोतल चेंज कर देता हूँ, नहीं तो वो औरत इसके साथ कुछ भी कर सकती है। अरे तू पागल है क्या? तेरे को दिखता नहीं है? मुझे धक्का देकर क्यों जा रहा है? सॉरी छोटी बहन, मुझे माफ करना, मैं जल्दी में था इसलिए गलती से मैं आपसे टकरा गया। चलो कोई बात नहीं। चलो इससे तो मैंने बचा लिया, पर इसकी मम्मी पापा को ये सारी बात बतानी होगी। दोस्तों जब तक आप लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को